असल नाजरीन मैं सयद ज़हरा आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में उस्ताद के मरतबे की पोस्ट लाई हूँ शुरू करती हूँ बिसमान रहीम शराली सदरी वसरली अमरी वालक़दतमिलसानी यफ़ कहु कौली सल अला मोहम्मद व आला मोहम्मदन कमा बार कम सल इब्राहिमा व आला इब्राहिम इनका हमीदुम मजीद अब अला मोहम्मद वाह मोहम्मद इनका मबारक तला इब्राहिमा वाह इब्राहिमा इनका हमीद मजीद शुरू करती हूँ हजूर सल्ह वसलम के इस फरमान के साथ कि आप अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे तीन बाप हैं एक वो जो तुम्हें इस दुनिया में लाया दूसरा वो जिसने तुम्हें अपनी बेटी दी तीसरा वो जिसने तुम्हें इल्म दिया और फिर फरमाया कि उनमें सबसे अफजल तुम्हारे लिए वो है जिसने तुमको इल्म दिया अब देखिए इस उस्ताद का यानी आपके फरमान के मुताबिक इस फरमान के मुताबिक उस्ताद का मुकाम आप खुद उसका तायुन कीजिए उस्ताद की अजमत इससे ज्यादा कोई बयान नहीं कर सकता था जो हमारे प्यारे नबी सयान कर गए आपने अपने लिए भी फरमाया कि मुझे मुअल्लिम बना के भेजा गया और इसमें कोई शक नहीं कि उस्ताद का मुकाम किसी भी समाज में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है किसी भी कौम का मुस्तकबिल इस कम के उस्ताद के हाथ में होता है उस्ताद ही कौम को तरबियत देता है वही उसे बताता है कि अच्छाई क्या है बुराई क्या है गोया कोई भी कौम अब कोई भी हुकूमत तरबियत नहीं देती है समाज की बल्कि एक अच्छा उस्ताद तरबियत देता है हमारे दीन इस्लाम ने उस्ताद को बेहद इज्जत एहतराम अता फरमाया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क़ुरान पाक में नबी करीम अलैहि वसल्लम की शान बहसियत मुअल्लिम बयान की और रहती दुनिया तक के लिए आपको मुअल्लिम के मर्तबे पर फायस नबी के साथ नबूवत के साथ बना के भेज दिया कॉमों की तरक्की व बका में उस्ताद का बहुत अहम किरदार होता है उस्ताद ही नौला ने कौम की तरबियत तर्ब, और तालीम का जामिन होता है इंसान चाहे कोई भी हो कारोबारी हो दर्जी हो सियासतदान हो फनकार हो, वकील हो या फिर खेल कूद से दिलचस्पी रखने वाला हो या मजहबी रुझान रखने वाला दीनी आलिम हो हर एक को इल्म की ज़रूरत पड़ती है हर एक को उस्ताद की ज़रूरत होती है कौमों की तरक्की में का किरदार बेअंतहा अहम होता है इंसानियत और इलमी इरतका उस्ताद के किरदार से कभी किसी ने इनकार नहीं किया है उस्ताद को नई नस्ल की तरक्की देने माशरे की फलाह व बहबूद और अफराद की तरबियत साजी की वजह से नहायत कद्र दानी की निगाह से देखा जाता है और उस्ताद भी अपने शागिदों की तरबियत में इस तरह मगन रहता है जैसे एक माली अब हर वक्त अपने पेड़ पौधों की छाट काट छाट निगहदास में मसरूफ रहता है तदरीस वो पेशा है बेहतरीन पेशा है जिसे सिर्फ़ इस्लाम ही नहीं बल्कि दुनिया के हर मजहब हर माशरे में नुमाया मुकाम हासिल है अब मैं आपको बताऊं कि एक इंतहाई तकलीफ़ दह वाक़ पेश आया पाकिस्तान में एक गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल फारुखाबाद में डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर का तलबा के सामने सीनियर साइंस टीचर ताहिर महमूद आसी के साथ इंतहाई हथ काम रवैया उन्होंने अख्तियार किया और इसके उसमें उनके जूते उतरवा दिए अब आप देखिए कि ये कैसा जुल्म हुआ कि एक उस्ताद के जूते उतरवा देना ये कहाँ की शराफ़त है और फिर नतीजा ये हुआ कि वो उस्ताद जो थे वो न, फूट फूट के रोने लगे एक मर्द एक पुख्ता उम्र का मर्द अधेड़ उम्र का मर्द तालब इलमों के सामने भरी क्लास में फूट फूट के रोने लगा और उन्होंने फिर एहतजाजन ऐलान कर दिया कि मैं उस वक्त तक जूते नहीं पहनूंगा जब तक के और पढ़ाऊंगा बच्चों को बग़ैर जूतों के जब तक मेरे मेरे जूते वो हस्ती वापस नहीं करेगी जिसने मेरे जूते उतरवाए हैं और देखिए हमारे यहाँ का दर्दनाक माशरा के बजाय इसके कि उनको इज्जत के साथ वो किया जाता दादरसी की जाती उल्टे जिन्होंने जूते उतरवाए उन्हीं के फेवर में सब के सब खड़े हो गए क्योंकि सब करप्शन तो है ही ना करप्ट किरदार करप्ट हो जाए तो आप क्या कर सकते हैं कुछ भी नहीं कर सकते हैं ये किरदार के करप्ट होने की अलामत है कि उस्ताद की बेइज्जती पर बजाय इसके कि जिसने बेइज्जती की है बग़ैर बजा के न जाने उनको क्या परखाश होगी अल्लाह तारा ने एक हिदायत दे और कि उन्होंने इतने सीनियर मोस्ट सीनियर उस्ताद की बेइज्जती की और दूसरी जानेब अगर देखिए तो हमारे हमारी हुकूमत ने ही इस को बेतौीर किया है उनको वो नहीं देते हैं इस फैसिलिटीज़ जो कि दूसरे सरकारी मुलाजमीन को मिलती हैं वो पे स्केल नहीं मिलता है जो उनके मर्तबे के बराबर और उनको मिलता है जब वो अपना हक़ लेने के लिए सड़कों पे आते हैं तो उन पे लाठी चार्ज करके उन्हें लहूलुहान कर दिया जाता है उल्टे उन पर मुकदमा बनाए जाते हैं ये सब आप ख़ुद अपनी आंखों से देखते होंगे जब भी वो बेचारे आते हैं उसका तभी उनके ऊपर ये ज्यादती होती है और अब इल्मी इस इल्मी शख्सियत की तो कदरदानी देखिए एक तुर्क पायलट जहाज़ जब उड़ाने लगा या उड़ाने से पहले की बात है उसे पता चला कि उसका उस्ताद भी उस जहाज़ में है प्राइमरी का उस्ताद उसने ऐलान किया कि तमाम मुसाफिर ये जान ले के मेरा उस्ताद है इस जहाज़ में तमाम मुसाफिर अपनी सीटों पर खड़े हो गए और फिर अमले ने ला के उनको फूल पेश किए और पायलट खुद उतर के आया अपने निकल के आया कॉकपिट से और आके उस्ताद के गले लगा और उन्हें प्यार किया देखिए ये होती है इज़्ज़त और तोर उस्ताद की नतीजा ये है कि वह कौमें तरक्की करती हैं आज जो हम दलदल में गिरे हुए हैं ना हमने अपने उस्ताद की हैसियत को कदमों तले रौन डाला है उस के साथ तशद करना उनको कत्ल भी कर देना कोई हमारे लिए बड़ी बात नहीं है नतीजा यह है कि पूरी कौम इस वक्त दलदल में धंस चुकी है जहालत की जिदालत ही सब चीज़ें जन्म देती है तो खुदारा अपने उस उसकी की इज़्ज़त कीजिए मैंने ये अपने मोहतरम उस्ताद के नाम किया है अपना ये मजमून और अगर वो किसी की नज़र से गुजरे उनके शागिर्द की या वो पढ़े तो मेरी इस मजम्मत को जानिए कि मैं उन तमाम लोगों की मजम्मत करती हूँ जिन्होंने इतने महतरम टीचर को अजियत पहुँचाई रूहानी अजियत पहुँचाई व आखिर दावाना अलहमद रबालमीन वसलात वसलाम खैरमसलिन व आल तबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज़ फ़ी अमान अल्ला